हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर पीपी सिंह आज फिर मैं आ गया हूँ आपके सामने एक नए वीडियो को लेकर। तो आज के वीडियो में हम लोग लूज कफ की चर्चा करेंगे। पहले हमने एक वीडियो दे दिया है ड्राई कफ पर, अब ये दूसरा है, इसमें हम लोग लूज कफ की बात करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग आ गए हैं अपने सीट पर। तो हम लोग देखते हैं लूज कफ। तो लूज कफ का मतलब ये होता है कि ऐसा कफ जिसमें ऐसी खांसी जिसमें कफ बाहर आ रहा हो। तो इसी सीरीज में हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले आती है, इसका सबसे पहला जो डिवीज़न होता है लूज कफ विथ फोटिड एक्सपेक्टोरेशन। इसका मतलब ये हुआ कि खांसी के साथ में वो जो कफ आ रही है उसमें बहुत ज़्यादा दुर्गंध है। तो इस डिवीज़न पर जब हम लोग आते हैं तो उसमें देखते हैं कि इसके 4 डिवीज़न हैं। पहला है ऑफेंसिव सॉल्टी पेन इन चेस्ट। इसका मतलब हुआ कि जो अंदर से कफ आ रही है वो बहुत ही दुर्गंधपूर्ण है, उसमें दुर्गंध ज़्यादा है और वो सॉल्टी नेचर का है, नमकीन टाइप का है, और उसके साथ में सीने में दर्द हो रही हो। तो ऐसी खांसी जब खांसते समय कफ बाहर आता हो, नमकीन हो और बहुत ज़्यादा दुर्गंध दे रहा हो और सीने में दर्द हो रहा हो, तो इस स्थिति में हम लोग फास्फोरिक एसिड देते हैं। इसके बाद दूसरी आती है स्मेल्स बैडली टू पेशेंट हिमसेल्फ। मीन्स पेशेंट को खुद अपने खांसी से दुर्गंध महसूस हो रहा है, खांसने के पहले भी उसे खुद महसूस हो रहा है कि हमारे कफ में दुर्गंध है। तो इसके लिए हमारे यहाँ सैंगुनेरिया दवा है। वैसे पेशेंट को हम लोग सैंगुनेरिया देते हैं। तीसरी है कंपेल्स टू सिट अप। इट मीन्स कि ऐसी खांसी जिसमें कफ हो और कफ लूज हो, यानी उसको बलगम निकल रही हो और जब खांसी आती हो तो बैठना पड़ जाता है। यदि वो लेटे हुए है तो उसको हमेशा बैठना पड़ जाएगा, जब तक वो बैठेगा नहीं खांसी रुकती नहीं है। तो इसके लिए हमारे यहाँ फेलेंड्रिनम दवा होती है। फिर एक आती है कफ लूज विथ फोटिड एक्सपेक्टोरेशन। इसके साथ में फोटिड पस भी है, उसे बलगम नहीं बल्कि उसके जगह पस आ रही हो। तो ऐसी स्थिति में हम लोग ग्वाइकम देते हैं। वैसे पेशेंट ग्वाइकम देने से ठीक होते हैं। अब दूसरी स्थिति आती है कफ विथ मच रेटलिंग। मीन्स जब खांसता है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ होती हो। तो इसमें देखते हैं हम लोग, तो इसमें सबसे पहले आती इनएबिलिटी टू एक्सपेक्टोरेट। मीन्स खांसी आती है लेकिन वो बलगम निकाल नहीं पाता है। तो इसके लिए हमारे यहाँ एंटिम टार्ट दवा है। उसके बाद म्यूकस हार्ड टू राइज। मीन्स ऐसा बलगम जो उठ नहीं पाता हो। जैसे कि सपोज कीजिए कि किसी कारण से कहीं ऐसे जगह बलगम गिर गया हो बेड पर या ज़मीन पर जहाँ की साफ़ करना हो, तो वो उठ नहीं पाएगा, वो इधर से उधर ज़्यादातर जगह फैल जाएगा, इतना ज़्यादा चिकनाहट होगी कि वो उठ नहीं पाएगा। तो इसके लिए हमारे यहाँ होम्योपैथ में डायोस्कोरिया दवा है। फिर आते थिक येलो टेस्टिंग साल्टी। मीन्स कफ बहुत गाढ़ा है और येलोइश कलर है और साथ में वो उसका टेस्ट जो है नमकीन है। ऐसी स्थिति में हम लोग लाइकोपोडियम देते हैं। अब आती है हैवी ग्रीन टेस्टिंग स्वीट। मीन्स कफ जो है बहुत हैवी है, बहुत ज़्यादा मात्रा में है और ग्रीन कलर का है और साथ में उसका जो टेस्ट है वो मीठा टाइप का है। तो इसके लिए हमारे यहाँ स्टैनम मेडिसिन है। फिर आती है थिक ग्रीन बट साल्टी, यानी कफ जो है गाढ़ा कफ है, ग्रीन कलर है
और वो नमकीन टेस्ट है। तो इसके लिए काली हाइड्रोआयोड ये हमारी दवा होगी। एक और है इसमें येलो और ग्रीनिश डिस्चार्ज। इसमें कोई टेस्ट वगैरह कुछ ऐसा नहीं डिस्टिंग्विश किया गया है। तो इसमें पीला या हरा डिस्चार्ज हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में काली सल्फ और पल्सेटला ये 2 दवाएं हैं। अब हम लोग एक और स्थिति पर चलते हैं। अगला, कफ विथ वीजिंग रेस्पिरेशन। मीन्स हम लोग जब स्टेथो से देखते हैं तो बहुत ज़्यादा जो साउंड आती है वीजिंग साउंड, या ऐसे भी कभी खांसी में अपने आप महसूस होता है कि गले से घरघराहट की आवाज़ आ रही हो, तो उसको वीजिंग कहते हैं। तो चलिए इसमें हम लोग देखते हैं, एज इफ म्यूकस वुड कम बट इट डज नॉट। ऐसी खांसी जिसमें कि लग रहा है कि म्यूकस आएगा लेकिन नहीं आ पा रहा है, तो इसके लिए हिपर सल्फ दवा होगी। फिर आगे देखते हैं स्पाज्मोडिक एंड सफोकेटिंग। स्पाज्मोडिक एंड सफोकेटिंग इसका मतलब हुआ कि कफ जो है एकदम बहुत ही अकड़ने वाला। स्पाज्मोडिक का मतलब होता है अकड़ने वाला, मीन्स जिद्दी, लगातार। तो कंटिन्यूअस कफ रहेगा और वो लगेगा ऐसा कफ आ रहा है कि सांस भी नहीं लेने दे रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है। तो उस स्थिति में हम लोग इपिकाक देते हैं। कफ डिफिकल्ट ब्रीदिंग सीम्स टू फिल द चेस्ट। मीन्स कफ ऐसा आ रहा है, इतना ज़्यादा खांसी है और खांसी के साथ लगता है कि पूरा सीना जो है कफ से भरा हुआ है, पेशेंट को ये महसूस होता है। तो इस स्थिति के लिए हमारे यहाँ सिनेगा मेडिसिन होगी। अब और एक स्थिति देखते हैं हम लोग, लूज कफ विथ वीजिंग रेस्पिरेशन में ही है, मस्ट सीट अप टू ब्रेथ। ऐसे पेशेंट को जब खांसी होती है तो बैठना पड़ जाता है, यानी जब पेशेंट लेटा होता है, सो रहा होता है, तो उसे ऐसी खांसी होती है कि जब तक वो बैठता नहीं है तब तक कंटिन्यू खांसी होते रहती है। तो इस स्थिति के लिए हमारे यहाँ आर्सेनिक मेडिसिन है। ऐसे लोगों को हम लोग आर्सेनिक देते हैं। तो अब चलते हैं कफ लूज एसोसिएटेड विथ। तो कफ लूज एसोसिएटेड विथ का मतलब हुआ कि लूज कफ है लेकिन साथ में और क्या है। तो इस साथ में के लिए हम लोग देखते हैं, कैन नॉट कफ डीप एनफ टू रीच द फ्लैगम। मीन्स कफ है, खांसी हो रही है और इतना कस करके वो नहीं खांस सकता है कि भीतर से फ्लैगम बाहर तक आए। मीन्स बहुत कमजोरी जैसा लग रहा है और खांसने में से भी कफ बाहर नहीं आ पा रहा है। तो ऐसी स्थिति के लिए हम लोग कॉस्टिकम देते हैं। फिर आता है डिफ़िकल्ट एक्सपेक्टोरेशन। मीन्स खांसने में ही नहीं बन रहा है उसको, खांसने में दर्द वगैरह जो भी हो, खांसी है, कफ भी आता है, लेकिन वो सही ढंग से खांस ही नहीं पाता है। तो ऐसी स्थिति के लिए कैलकेरिया पिक्रेटा दवा है हमारी। फिर आता है सोरनेस इन द स्टोमक। खांसी है, कफ भी है, कफ आ रहा है बाहर, लेकिन साथ में उसको पेट में दर्द, पेट में घाव की तरह दर्द हो रहा है खांसने की वजह से। तो ऐसी स्थिति के लिए हम लोग पल्सेटिला देते हैं। उसके आगे बर्निंग स्पेशली इन फीट। खांसी है, कफ भी आता है और साथ में देख रहे हैं कि पैर में जलन हो रही है उसकी। तो पैर में जलन हो रही है साथ में, तो ऐसी स्थिति के लिए हम लोग सल्फर देते हैं। पेन थ्रू स्टर्नम टू बैक। खांसते खांसते सीने में दर्द, सीने में जो सामने की ओर हड्डी होती है उसे स्टर्नम बोला जाता है। तो ऐसी खांसी जिस्म के खांसने की वजह से स्टर्नम से पीछे पीठ तक दर्द हो रहा हो, तो ऐसी स्थिति के लिए हमारे यहाँ
काली हाइड्रोआयोड नाम की दवा है। फिर आता है स्टिचिंग पेन थ्रू लेफ्ट लंग। अगर बाएं साइड के फेफड़े, लंग्स मीन्स फेफड़ा, तो बाएं साइड के फेफड़े तक अगर दर्द हो रही हो खांसने की वजह से और साथ में खांसी भी है, तो नेट्रम सल्फ दवा होती है। स्नीजिंग एंड वाटरिंग ऑफ द आई, खांसते खांसते आँख से पानी आ रहा हो, खांसी इतना हो रहा हो और साथ में आँख से पानी आ रहा हो, तो उसके लिए हमारी एक दवा है एस्क्विला मार्मोलस। हालांकि एस्क्विला मार्मोलस जो है सी ओनियन एक होता है, समुद्री प्याज, उससे बनता है। फिर देखते हैं पेल फेस सरफेस ब्लू, चेहरा पीला, जो चेहरा है, चेहरे का जो रंग है पीला से ब्लू हो जाए, जब भी खांसी हो रही है तो चेहरे का कलर चेंज हो जा रहा है साथ में, तो ऐसी स्थिति के लिए हमारी दवा इपिकाक है। उसके आगे आती इनवॉलेंट्री मिक्चुरेशन, मीन्स खांसी है, खांस रहे हैं और साथ में पेशाब हो जा रहा है, जो कि अपने आप हो जा रहा है, खांसते खांसते पेशाब हो जा रहा है। इस स्थिति के लिए भी हमारी दवा एस्क्विला मार्मोलस ही होगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोगों ने बहुत सारे लूज कफ के एस्पेक्ट को कवर कर लिया है। यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि मैं जो भी अगला वीडियो बनाऊं इसकी नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। और वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।